ब्रोजीडेक्स सिरप। इसमें साल्ट है टर्बुटालीन सल्फेट, ब्रोमैक्सिन HCl, नॉन फंक्शन मेंटोल सिरप। एथिकल ब्रांड नेम इसका ब्रोजीडीएक्स एक्सपेक्टोरेंट। ये डॉक्टर रेड्डी की है। खांसी को बिल्कुल अलविदा कहे। खांसी कैसी भी खांसी हो, सूखी हो या बलगम वाली हो, कैसी भी खांसी हो, सबको कहे अलविदा। एक बार ज़रूर लें इसको। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है और ये आसानी से हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। इसका जो मेन काम है, खांसी, गले की खांसी या कैसी भी खांसी हो, सबको अलविदा।